जम्मू में मुकीम रोहिंग्या मुहाजिरीन बारिश और सैलाब से शदीद मुतासिर, तबाह जिंदगियां मजीद उजड़ गयीं। जम्मू के नरवाल और संजवाल समेत मुख्तलिफ इलाकों में रोहिंग्या मुहाजिरीन मुकीम हैं। वहीं नरवाल में सैलाब से तकरीबन 250 से ज्यादा खानदान मुतासिर भी हुए हैं। जम्मू में कच्ची बस्तियों में रिहाइश पजीर रोहिंग्या पनाहगुज़ीन मुहाजिरीन सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं, जिनके कच्चे मकानात और झोपड़ियाँ पानी के रेलों में बह गई हैं। कहा जा रहा है कि 2000 से ज्यादा मकानों को नुकसान पहुंचा है। तमाम पनाहगुज़ीन रोहिंग्या मुहाजिरीन, जिन्हें पहले ही सियासी और समाजी सतह पर नजरअंदाज कर दिया गया है, अब बेबसी के आलम में खुद को बिल्कुल ही तन्हा महसूस कर रही हैं। बेयारो मददगार ये रोहिंग्या मुहाजिरीन आज भी इंसानियत की हमदर्द निगाहों के मुंतजिर हैं।